क्या आपको भी प्रॉब्लम आ रही है साउंड में? आपका साउंड अगर नहीं रिकॉर्ड कर पा रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए है। सब्सक्राइब कर देना चैनल को। चलो मैं प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताता हूँ। आप ब्राउज़र ऑन करो अपना, उसमें लिखो रियल टेक ऑडियो ड्राइवर ऐसा लिख दो। और उसके बाद जो फर्स्ट लिंक है जिस पे रियल टेक करके डाउनलोड आएगा, इस पे मत क्लिक करना, क्योंकि मैंने इसको चेक करने के लिए ऐसा किया था। ये वो लिंक नहीं है। मैं विंडो 10 11 दोनों यूज करके इसमें देख चुका हूँ। 10 11 दोनों में ऐसा इसमें डाउनलोड नहीं हो पाता है। नीचे वाले में अगर जाओगे, जैसा कि realtek.com PC ऑडियो कोड्स ऐसा करके जो फाइल आएगा उस पर डाउनलोड क्लिक कर देना। और क्लिक करने के बाद अगर आप विंडो 11 डाउनलोड करना चाहते हो तो 64 बिट्स वाला डाउनलोड कर लेना। 64 बिट्स पे डाउनलोड एक्सेप्ट करके, और ये कैप्चा जो नॉर्मल सा फॉर्मेलिटी आएगा उसको क्लिक करके आप उस पर गो कर देना। मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, या फिर आप ऐसा सर्च करके भी कर सकते हो। तो वहाँ से डाउनलोड कर लेना। और डाउनलोडिंग में मेरा काफ़ी ज़्यादा लंबा प्रोसेस चला गया था, क्योंकि ये जल्दी डाउनलोड नहीं हो रहा था। तो इसलिए मैंने इसको 3 घंटे से, लगभग कितने एमबी का है, 252 एमबी का, 252 एमबी का, और ये 2 घंटे से लग गया। मेरा ऑलमोस्ट डाउनलोड हो चुका है। और ऐसा कुछ इंटरफेस आता है डाउनलोड करने के बाद, तो उस पर आप क्लिक कर लेना। और क्लिक करने के बाद नॉर्मली सा इंस्टॉल करना होता है, जिस पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट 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 ऐसा करके आप इंस्टॉल कर सकते हो इस ऑडियो ड्राइवर को। लेकिन अगर आपको ऐसा कभी प्रॉब्लम आया कि अभी इंस्टॉल पे क्लिक कर दे रहे हो, इंस्टॉलिंग भी हो रहा है, लेकिन उसके बाद फाइनल स्टेज जब आएगा तो आपका लिख देगा कि इंस्टॉलिंग एरर 001, जैसा कि मैंने पहले भी इंटरफेस लगाया था और अभी भी ऐसा कुछ अगर आएगा, इंस्टॉल ऑडियो ड्राइवर अगर नहीं होगा, 001 हो जाएगा। तो उसके लिए प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप ऐसा कर सकते हो कि आप डेस्कटॉप पे विंडोज़ प्लस आर दबाओ, विंडोज़ के साथ साथ आर दबाओ, और आर दबाने के साथ साथ उसमें एक पॉपअप विंडोज़ आएगा, उसमें लिख देना MS Info 32। MS Info 32 लिखने के साथ साथ आप जैसे ही इंटर करोगे आपको एक लिस्ट खुल जाएगा, उसमें लिखना सिस्टम मॉडल। देख लेना सिस्टम मॉडल में आपका मदरबोर्ड का नाम लिखा रहेगा। अगर आपको पता नहीं हो, अगर आपको पता भी हो तो भी देख लेना, एक बार कंफर्म हो जाए। उसके बाद वेब ब्राउज़र में आना, ब्राउज़र में सर्च करना उस अपने मदरबोर्ड के नाम को, और मदरबोर्ड के नाम को सर्च करके जैसे ही आप इंटर क्लिक करोगे कुछ साइट आएगी। अगर इसका कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, जैसे कि मेरा गीगाबाइट का है, तो वो आपका गीगाबाइट का हो या फिर किसी भी चीज़ का हो, किसी भी कंपनी का, आप उस पर एंटर करना। और एंटर करते उस कंपनी वाले साइट पे क्लिक कर देना, ठीक है। और अगर अमेजोन इस सब का लिंक मत क्लिक करना, कंपनी वाले लिंक का क्लिक करना, ठीक है। तो कंपनी वाले लिंक को क्लिक करने के साथ साथ आप नीचे में देखोगे कि ये सपोर्ट आएगा, की फीचर स्पेसिफिकेशन सपोर्ट हर चीज़ में रहता है, ऊपर भी रहेगा सपोर्ट, लेकिन आप नीचे वाला क्लिक कर रहे हैं जो कि मेन फ्रंट पे जो होगा, ठीक है। तो फ्रंट पे सपोर्ट क्लिक करने के बाद आपको ड्राइवर ऑपरेटिंग सिस्टम में सिलेक्शन करने का आएगा। उसमें आप जो भी आपका विंडोज़ हो वो सेलेक्ट करना। मेरा विंडोज़ 11 है, मैं 11 सेलेक्ट कर रहा हूँ, 64 बिट वाला। उसके साथ ये देख लेना रियलटेक HD ड्राइवर का 2-3 एक तो होगा ही, एक तो फाइल होगा उसमें अवेलेबल फिक्स है, तो 2-3 भी हो सकता है। आप लेटेस्ट देख के उसमें डाउनलोड कर लेना। और डाउनलोड करने के साथ साथ मैंने पहले ही इसको डाउनलोड कर लिया, तो मैं डायरेक्ट उस वाले विंडोज़ आपको ले चलता हूँ जहाँ के अब आगे ज़रूरी है जहाँ पे। तो वहाँ पे क्लिक करने के डायरेक्ट आपको डाउनलोड्स में जाना है, और डाउनलोड्स में जाके इसमें एक्सट्रैक्ट ऑल करके, और एक्सट्रैक्ट ऑल करने के बाद आपको ऑप्शन आएगा विंडोज़ एक्सप्लोरर का, उसको यूज़ कर लेना और एक्सट्रैक्ट कर लेना, ठीक है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद एक्सट्रैक्ट करोगे तो आप 0 से 100% का एक विंडोज़ खुलेगा, और विंडोज़ खुलने के साथ साथ आपको मेन डेस्कटॉप पे आ जाएगा आपका वो वाला फाइल जो आपने एक्सट्रैक्ट किया है। तो एक्सट्रैक्टेड फाइल पे क्लिक कर लेना, ठीक है। पहले मैं एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ, एक सेकेंड। एक्सट्रैक्ट कर लिया है मैंने, और एक्सट्रैक्ट मैंने ऑलरेडी कर लिया है। तो फिर उसके बाद ये अलग क्लिक कर देना जो कि अपना फाइल है, ठीक है। क्लिक करके देखना, अगर इसमें भी कभी कभी ओके करके देखना, अगर हो जा रहा है तो ठीक, नहीं तो वाला एक्सट्रैक्टेड जो फाइल है उस पर क्लिक करना। और क्लिक करने के साथ साथ ये नीचे स्क्रॉल करना, ये सेटअप करके एक ऑप्शन आएगा। सेटअप ऑप्शन के साथ साथ
आप जैसे ही इस पर क्लिक करोगे सेटअप को, तो वहाँ पे एक इंस्टॉलिंग का ड्राइवर खुलेगा, उसके बाद इंस्टॉल हो जाएगा, फिनिश कर देना और वो रीस्टार्ट कर लेना। उसके बाद जो जो आएगा प्रोसेस वो मैंने कट कर दिया, इतना वीडियोस लंबा हो जाएगा, आपको प्रॉब्लम होगी, आपने कर लेना। अगर नहीं हो रहा है, फिर भी साउंड का प्रॉब्लम आ रहा है, तो आप साउंड वाले ऑप्शन पे मेन डेस्कटॉप पे राइट क्लिक करना, और राइट क्लिक करने के बाद एक स्क्रीन आएगा सेटिंग का, उस पर क्लिक करना है साउंड सेटिंग, या फिर सिस्टम में साउंड सर्च कर सकते हो। उस पर क्लिक करने के बाद आप देख लेना कि माइक्रो फोन की सेटिंग ये क्या रियल टेक के ऑडियोज पे सेलेक्टेड है, या फिर ये 2 चैनल जो है 16 बिट 48,000 हर्ज वाला डीवीडी क्वालिटी पे है। अगर ऐसा है तो ठीक है। और ये स्पीकर भी चेक कर लेना, कभी कभी आवाज़ भी नहीं आता है, तो स्पीकर अगर 2-3 स्पीकर है तो आप दोनों तीनों पे क्लिक करके एक एक करके आप चेक कर लेना। फिक्स है कि आपका एक में किसी न किसी में साउंड आएगा ही आएगा। माइक्रोफोन में भी अगर ऐसा कुछ ऑप्शन हो तो एक एक करके आप चेक कर सकते हो। मेरे पास एक ही ऑप्शन है तो मैं एक ही पे सेलेक्ट कर दिया हूँ और ये काम कर रहा है मेरा माइक्रोफोन। तो माइक्रोफोन के साथ साथ, लेकिन फिर भी आपको अगर ऐसा करने में प्रॉब्लम आ रहा है तो एक यहाँ पे माइक का ऑप्शन होगा, माइक के ऑप्शन पे राइट क्लिक करना, उसके बाद सेटिंग का ऑप्शन खुलेगा। सेटिंग का ऑप्शन खुलते ही वहाँ पे जाके चेक कर लेना कि क्या सारा चीज़ इनेबल है। यहाँ पे ऊपर से नीचे तक स्क्रॉल करके सब चीज़ जो जो यूज़ करना चाहते हो माइक्रोफोन का एक्सेस वो ऑन कर देना, या फिर सेटिंग में भी आप सर्च कर सकते हो प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, वहाँ पे माइक्रोफोन का सारा एक्सेस दे देना। अगर उससे भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपका नहीं होता है, तब आप क्या करना, जब आप माइक्रोफोन लगाओगे अपना हेडफोन, उसमें एक पॉपअप विंडो खुलेगा ऐसा जैसा मैंने खोला है, उस पर क्लिक करना, और क्लिक करते के साथ आपको कुछ ऑप्शंस खुल जाएंगे, जैसे कि मेन वॉल्यूम, रियल टेक HD ऑडियो सेकेंड आउटपुट, रियल टेक डिजिटल आउटपुट, स्पीकर्स, माइक्रोफोन, इस टाइप के ऑडियोज में इस टाइप के ऑप्शंस आपके पास होंगे, उनको सबको मैक्स कर लेना, ठीक है। और मैक्स करके एक बार रिकॉर्ड करके चेक करना क्या ये हो रहा है। अगर मैक्स करने पर भी रिकॉर्ड नहीं हो रहा है तो देखो यहाँ पे एक नीचे में साउंड इफेक्ट करके लिखा है, उसको रीसेट कर देना, जो कि वो डिफ़ॉल्ट पे हो जाएगा। और जो भी जहाँ भी रीसेट करने का होगा पहले रीसेट कर लेना, ठीक है। और मेन वॉल्यूम को फुल कर देना सब जगह, स्पीकर में, रियल टेक HD ऑडियो सेकेंड आउटपुट में, मेन में, या फिर माइक्रोफोन में भी। यहाँ पे मैंने स्पीकर्स में स्टीरियो टाइप कर रखा है। अगर आपको सुनने का या फिर आप गेमर का शौक कर रखते हो तो वो स्टीरियो से हटा के आप 7.1 स्पीकर ऐसा कर सकते हो, ठीक है। और क्योंकि इसमें फुटस्टेप सुनने होते हैं गेमर्स के लिए, तो वो स्टीरियो बेकार होता है, 7.1 गुड होता है, ठीक है। उसमें आपको क्लियर पूरा फ्रंट से लेफ्ट से राइट सब कुछ एकदम क्लियर सुनाई देगा। और उसके बाद मैं चलूँगा माइक्रोफोन वाले सेटिंग पे। अभी तो मैं स्टीरियो अपना रख देता हूँ क्योंकि मेरा स्टीरियो ही है। माइक्रोफोन का सेटिंग, और उसके बाद ये नीचे लिखा है एक डिवाइस का एडवांस सेटिंग, ठीक है। तो माइक्रोफोन वाले पे लिख देना 20 dB प्लस जो डेसिबल है वो रख देना। और ये नॉइज़ कैंसिलेशन, AES रिमूव्स, ये सब इको को रिमूव करने वाला है, इसको ऑन कर देना, अच्छे से काम होगा। और यहाँ पे भी रीसेट का ऑप्शन है वो कर देना। और डिवाइस एडवांस सेटिंग में जाके यहाँ पे देखो मैंने डिजेबल कर रखा है फ्रंट पैनल डिटेक्ट को, मतलब फ्रंट जो पैनल का जो जैक डिटेक्शन है उसको डिसेबल कर रखा है मैं, क्योंकि पीछे ही लगाता हूँ तो इसका ज़रूरत नहीं पड़ता। अगर आपको चाहिए तो इसको देख लेना, अगर एनेबल करना है तो एनेबल कर लेना। और एक ज़रूरी बात है कि रिकॉर्डिंग डिवाइस सबसे नीचे वाले जो है वहाँ पे क्या कर लेना कि टाई अप विथ सेम टाइप ऑफ इनपुट्स जैक दैट इज़ लाइन इन और माइक्रोफोन एज इन इनपुट डिवाइस। क्योंकि अगर आप हेडफोन लगा रहे हो डबल जैक के साथ तब कर लेना, अगर आपके पास केवल माइक है तो सेपरेट कर लेना, इसके लिए ये सेटिंग है। और ये प्लेबैक डिवाइस में म्यूट, इसमें कुछ भी करो कोई दिक्कत नहीं है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना जब आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो, अगर आपको कुछ भी नहीं समझ में आया, कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो आप मेरे को कमेंट करो। मैंने अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया है, बहुत टाइम लग गया इसमें, और काफ़ी और सेटिंग्स है जो भी करना किया था मैंने पहले, मैं उसके बारे में भी बता दूंगा। प्रॉब्लम का सॉल्व करेंगे। और भी कई यूट्यूब वीडियोस मैंने देखे थे उससे सॉल्व नहीं हुआ, फिर मैंने
इस तरह का प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकाला है। 1 महीने लग गया लगभग मेरे को। तो अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे को वो कर देना, कमेंट कर देना, ठीक है, सॉल्व हो जाएगा प्रॉब्लम। मैं आपको अगली वीडियो या फिर आपको कमेंट का रिप्लाई करके ऐसा कुछ सेटिंग बता दूंगा। जो भी प्रॉब्लम आ रहा है थोड़ा बहुत अपना प्रॉब्लम के बारे में भी बता देना, ठीक है। चलो बाय बाय, टेक केयर, सब्सक्राइब कर देना।